और दोस्तों ये बहुत ही बड़ा बिल्डिंग बन रहा है और अपना बाइक वहाँ पर है और लेकर के आगे वाला जो पुल दिख रहा है वो पुल दिखाने का काम करेंगे। तो वीडियो में कंटिन्यू बने रहिएगा। और हम लोग जा रहे हैं नहर पर और नहर का व्यू दिखाएंगे। तो चलिए थोड़ा सा आगे चलते हैं। ख्याल है भाई, एंजॉय होता है दोस्तों। यहाँ पर कुछ बच्चे दिख रहे हैं, तो चलिए इनसे कुछ बात करते हैं। तो गाइज आप लोगों को दिखाया कि कुछ बच्चे नहा धोआ कर अपना देह सुखा रहे हैं और कुछ बच्चे जो है देख सकते हैं वीडियो में कि किस तरह से चुबक करके नहा रहे हैं। भाई बड़ी मुस्कुराते रहो, लॉन्ग वैसा नहीं। इसी में अभी चुबक कर फुल एंजॉय कर रहे हैं और बारिश थमने का नाम नहीं ले रही है। देख सकते हैं बारिश थमने का नाम नहीं ले रहा है। तो अब हम लोग निकलने का काम करते हैं और वीडियो करते हैं यहीं पर एंड।